Hi guys, today I'm going to tell you about some daily essential activities. So let's begin without further ado. शूशू करना पी, पोटी करना पूप और पू करना फार्ट और छींकना स्नीज, जम्हाई लेना यॉन और हिचकी लेना हिकअप, थूकना स्पिट, डकार लेना बर्प या ब्लेच, उंगलियां चटकाना स्नैप द फिंगर, खराटे लेना स्नोर, कंधे उचकाना शर्क और गर्दन हाँ या ना में ऐसे गर्दन हिलाना ऐसे या ऐसे, तो इसको कहते हैं नॉड। तो गाइज इसी तरह के वर्ड्स जानने के लिए आप मुझे फॉलो करते रहिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए। थैंक यू।